हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आपका मेरे यूट्यूब चैनल आर के विजन एवी पे एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, इस बार हम आपके लिए एक अलग ही टॉपिक पर वीडियो लाए हैं। जैसे कि अगर आप एक एयरटेल यूज़र हैं और आप एयरटेल का सिम यूज़ करते हैं, तो दोस्तों आप जानते हैं कि इसमें आप फ्री में जो रिंग टोन है उसको सेट नहीं कर पाते। लेकिन इस बार एयरटेल ने एक बहुत बड़ा धमाका किया है। इसमें आप चाहते हैं तो आप अपने जो एयरटेल सिम है उसमें फ्री में जो एयरटेल डायरेक्ट टोन है उसको सेट कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आज का जो वीडियो हमारा इसी टॉपिक पर बना है कि हम किस तरह से अपनी जो एयरटेल का सिम है उसमें जो एयरटेल का रिंगटोन है उसको सेट कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ही फ्री में हम उसे सेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसके लिए हम आपका बिना टाइम वेस्ट किए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम सबसे पहले इसके लिए प्ले स्टोर ओपन करेंगे। जैसे दोस्तों हम यहाँ पर अपना प्ले स्टोर ओपन करेंगे, यहाँ पे जो सर्च बार वहाँ पे सर्च करेंगे रिंग म्यूजिक। जो सेकेंड में इसका लोगो जो दिखाई दे रहा है इसमें सिंपली क्लिक कीजिएगा इसमें। अब जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मेरे में पहले से डाउनलोड, इसलिए यहाँ पे ओपन का ऑप्शन दिखा रहे हैं। आप यहाँ से सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करके इसे डाउनलोड कीजिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, मेरे में डाउनलोड है इसलिए मैं इसको अब ओपन करता हूँ। अब दोस्तों देखिए, जो ऐप है वो ओपन होना चालू हो गया दोस्तों। अब यहाँ पे पूरा जो जितना भी सॉन्ग एल्बम है वहाँ पे लोड लेगा दोस्तों। जैसे यहाँ पे सब जो सॉन्ग है वो लोड होने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो सर्च बार है वहाँ पे आप अगर अपना कोई पसंदीदा सॉन्ग जो है उसे जो टोन है उसको आप सेट करना चाहते हो तो आप उसे भी टोन सेट कर सकते हो। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको कोई भी जो मूवी है उसका एल्बम है उसका टोन सेट करके दिखाता है इसको। जैसे हाल ही में दोस्तों अभी छिछोरे मूवी आया है, हम सिंपली क्लिक कीजिए दोस्तों। अब जैसे आप इसमें क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि कौन कौन से यहाँ पे जो है। इसमें एक प्रॉब्लम ये भी है दोस्तों कि आपको सभी जो टोन है रिंग टोन है उसको आप इसको सेट करने के अथॉरिटी नहीं दिया है। इसमें कुछ चुनिंदा जो यूजर्स के लिए होता है उसी बस को दिया जाएगा, दोस्तों आप उसी बस को सेट कर पाएंगे। तो जैसे इस सॉन्ग में यहाँ पे इसको आप सेट नहीं कर पाएंगे दोस्तों, क्योंकि जिसमें आप सेट कराएंगे वहाँ पे जो लोगो है वो ब्लू कलर का ही रहता है, यहाँ पे अंदर ब्लू है। चलिए दोस्तों, दूसरा सॉन्ग जैसे सर्च करते हैं। जैसे मुझे कोई अरिजीत सिंह का कोई सॉन्ग जो है अपना डायरेक्ट टोन सेट करना है दोस्तों, तो इनका दोस्तों कोई भी सॉन्ग जैसे इसी को सेट कर लेंगे, पल पल दिल के पास जो सॉन्ग है इसको। अब दोस्तों यहाँ पे जैसे आप सेट करेंगे इसमें भी आपको वही दिखा रहा है दोस्तों, ये वाला सॉन्ग भी नहीं हो पाएगा। चलिए दोस्तों, मैं आपको सिंपली सर्च करके सॉन्ग दिखा दूंगा। जैसे सनम मेरे सॉन्ग जो है अरिजीत सिंह का, इसको सेट करके देखते हैं दोस्तों। इसमें सिंपली क्लिक कीजिएगा, फिर नीचे यहाँ पे फिर क्लिक कीजिएगा दोस्तों। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे जैसे आप इसमें टोन सेट करना है चाहते हैं तो यहाँ पे दोस्तों देखिए, यहाँ पे आपको जो दिखा रहा है डार्क ब्लू कलर का, इसमें सिंपली क्लिक कीजिए दोस्तों। अब जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पे जो टी फॉर फ्री दिया गया है। तो एक बार इसमें ध्यान देने वाली बात ये भी है दोस्तों कि अगर आपका जो प्लान है वो 399 का है तभी जो प्लान है एक्टिव होता है, लेकिन दोस्तों बाकी जो 149 का रिचार्ज होता है उसमें भी कुछ यूज़र को जिसमें जो फीचर है अवेलेबल रहता है, हर जो यूज़र है उनको नहीं मिल पाते दोस्तों। तो इसके लिए मेन जो रिचार्ज है वो सबसे फर्स्ट है कि आपका जो सिम है उसमें 399 का ही रिचार्ज होना ही चाहिए दोस्तों, तभी आज आपका जो प्लान है वो ओपन हो पाएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसको सेट करने के लिए सबसे पहले हम जो यहाँ T4 फ्री दिया गया है उसमें क्लिक करेंगे दोस्तों। यहाँ क्लिक करेंगे दोस्तों, उसके बाद T4 फ्री में क्लिक करेंगे दोस्तों। अब जैसे भी आप इसमें क्लिक देखिए दोस्तों, मेरे में कॉन्ग्रेचुलेसन का जो ऑप्शन मतलब ये बता रहे हैं कि जो मेरा रिंगटोन है वो सेट हो चुका है करके इसमें से आपको दिखाई देगा दोस्तों। इसमें हम सिंपली डन पे क्लिक करेंगे। अब दोस्तों मेरे में जो एक SMS भी आएगा जो इसका है कि कंपनी की तरफ से कि आपका जो रिंगटोन है वो सेट हो चुका है दोस्तों, ऐसा मेरे में SMS आएगा। इसके बाद आप अगर जो के सामने वाले जो कॉलर है उनको आप कॉल करने के लिए बोलेंगे तो सिंपली आपका दोस्तों जो आपके मोबाइल फोन में टोन सुनाई देगा दोस्तों।
तो आई होप दोस्तों मेरा वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा, कमेंट करके जरूर बताइए। देखिए दोस्तों तो इसका जो एसएमएस है वो भी मेरे पास आ गया दोस्तों। चलिए मैं इसको दिखा दूँगी। देखिए दोस्तों कॉलर विल हियर सनम डे दिस अप्लाई टू योर हेलो टोन। दोस्तों आप इस तरह से इजीली अपनी जो सिम में है, एयरटेल का जो सिम है उसमें अपना रिंगटोन सेट कर सकते हैं दोस्तों। यह बहुत इजी है दोस्तों, आप आसानी से सेट कर सकते हैं। बस इसके लिए आपको इस ऐप की ज़रूरत पड़ेगी और इस ऐप से आप बहुत सारे सॉन्ग है उसको आप आसानी से सेट कर सकते हैं दोस्तों। तो आई होप दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, कमेंट करके जरूर बताइए और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। आपका प्यार मुझे हमेशा मिलता है। थैंक यू दोस्तों।